हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। हाउ टू स्टॉप स्नीजिंग। कहने को तो ये छोटी सी बात है, छींके आना, पर जिन लोगों को होती है उनको बहुत प्रॉब्लम होने लग जाती है। और विंटर में खास करिए जिन लोगों को स्टार्ट होती है, सुबह उठते ही कईयों को छींके आती हैं, बार बार छींके बंद ही नहीं होती, कुछ भी कर लें बार बार स्नीजिंग, बार बार छींके, छींको भी छींके, छींको भी छींके, इतनी ज़्यादा आती हैं कि उनको लगता है कि उनका एनर्जी लेवल ही लो हो गया है। ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इसको रोकने के लिए क्या करना है आज मैं आपको बताऊंगी। और ये होता क्यों है, क्योंकि आप देखेंगे कि बाहर इतनी ज़्यादा पॉल्यूशन है, डस्ट है, हवा के अंदर इतने बैक्टीरिया होते हैं, वायरस होते हैं जो हमारे नाक के थ्रू हमारी बॉडी में चले जाते हैं। उससे जो है स्नीजिंग स्नीजिंग होता है, बार बार छींकें आती हैं और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है जिसे कोल्ड लग जाता है। तो आज मैं आपको इसको पूरी तरह से क्योर, जब आपको स्नीजिंग होने लगे तब आपको क्या करना है, और धीरे धीरे आप देखेंगे आपको ये करने के बाद आपकी प्रॉब्लम धीरे धीरे ये खत्म ही हो गई। पर जैसे ही आपको सुबह उठते ही छींके आने लग जाए तब इमीडिएट आपने क्या करना है। देखिए, ये है मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल आपको लेना है और कुछ नहीं, सिंपल। जब आपको छींके आने लग जाए तो अब अपनी अपनी नोस्ट्रल क्लियर कर लीजिए, दोनों नोस्ट्रल क्लियर करना है। पहले आप एक नोस्ट्रल पे हैंकी रख के क्लियर करिए, दूसरी नोस्ट्रल पे हैंकी रख के जब आपकी दोनों नोस्ट्रल क्लियर हो जाएं तब आप बिल्कुल 1-2 ड्रॉप्स, क्योंकि आपको फिंगर से ही अप्लाई करनी है, आपको ये काम डेली करना है। जिन लोगों को स्नीजिंग की प्रॉब्लम रहती है, उठते ही छींकें आती हैं या दिन में कभी भी उनको ठंड लगने की वजह से छींकें शुरू हो जाती है, तो आप हल्का सा सरसों का तेल लें। पीली वाली सरसों है तो बहुत बढ़िया, और कच्ची धानी की सरसों पीली वाली लीजिए। ये देखिए, मैंने फिंगर डिप करी है, इंडेक्स फिंगर, और इसको नोस्ट्रल के पूरे अंदर लगाना है। ठीक है, एक नोस्ट्रल में लगाया, अब इसको एक नोस्ट्रल बंद करके पूरा खींचना है। अब दूसरी नोस्ट्रल में अप्लाई करना है। ये देखिए, पूरे नाक के पूरे छेद के अंदर पूरा चारों तरफ लगा देना है। फिर ये नोस्ट्रल, दूसरी ऑपोजिट नोस्ट्रल बंद करके इसको जिसमें लगाया है उसको खींचना है अच्छे से। ऐसे आपको ये सिंपल काम करना है। बस मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल लिया, एक नोस्ट्रल में अप्लाई किया, अच्छे से पूरी सारी जगह लगा लिया, ऑपोजिट नोस्ट्रल बंद करके उसको खींच लिया, दूसरी नोस्ट्रल में लगाया, सारा अच्छे से आसपास लगा के ऑपोजिट नोस्ट्रल से अंदर खींच लिया। सिंपल। ये आप जैसे ही ये काम करेंगे आप देखेंगे आपको जितनी भी छींकें आ रही हों इमीडिएट बंद हो जाएंगी, आपको इमीडिएट रिलीफ मिल जाएगा। इसके साथ ही साथ आप विटामिन सी रिच फूड ज़रूर लीजिए, क्योंकि क्या होता है, विटामिन सी रिच फूड लेंगे तो उससे आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी रहेगी। और जिन लोगों को अगर रात को ऐसे लगे कि ज़्यादा छींकों की वजह से प्रॉब्लम हो रही है तो वो स्टीम भी ले सकते हैं। स्टीम भी इसके लिए बहुत बढ़िया इलाज है। जिनको बार बार स्नीजिंग होती है, एक तो आप स्टीम लीजिए और एक ऑयल लगाइए और साथ में विटामिन सी रिच फूड ज़रूर लीजिए। आप देखेंगे ये 3 काम करेंगे तो जिन लोगों को ये भी एलर्जी की प्रॉब्लम, बार बार छींके आने की प्रॉब्लम होती है, उससे बहुत रिलीफ मिलेगा। तो आई होप आपको ये सिंपल और बेस्ट रेमेडी बहुत पसंद आई होगी। और जिन लोगों को इस चीज़ की ज़रूरत है वो तो करें ही, और जिन लोगों को नहीं ज़रूरत वो भी विंटर में अगर अप्लाई करते हैं, मतलब नहाने के बाद, नहाते समय अगर आप वॉशरूम में अगर दोनों नोस्ट्रल्स में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल अप्लाई करें और थोड़ा सा अपनी नाभि के अंदर भी नहाते हुए अप्लाई कर लेंगे तो उससे देखेंगे आपको ये जो कोल्ड कफ या स्नीजिंग की प्रॉब्लम है इससे बहुत आपको राहत मिलेगी। तो आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी, और सर्दियों में तो ये आपके बहुत काम आने ही वाली है। सिंपल और इजी रेमेडी है, क्योंकि इस आप क्या करते हैं, या तो जब आपको छींकें आती हैं तो आप, ऐसा होता है कि होम्योपैथिक दवाइयाँ ले लेते हैं या एलोपैथिक दवाई लेते हैं। जब ये यूज़ करेंगे तो वो दवाई लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए, मिलती हूँ जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड।